Very good morning, children. Welcome to the psychology classroom. I hope you all are fine and everybody is fine at home. Children, as I know that you all are studying, but please, children, these videos are also very much beneficial for you. So must watch this and ask the questions in the classroom, whatever the doubts you are having. Okay? Now with this, I am going to start my topic. The topic which I am going to discuss with you today is about different methods of psychological inquiry. Okay, we will study about the different methods. What are the methods by the help of which you are able to do the psychological inquiry? कौन कौन से ऐसे methods are like in the last video? We had read about the what are the goals of psychological inquiry as well as what are the steps in conducting the scientific research. This we have discussed. So in today's video, in the same mode, we are going to discuss about different methods. कौन कौन से ऐसे method है जिनकी help से आप psychological inquiry कर सकते हो. Different methods of psychological inquiry. Okay? So there are so many methods, children. So many methods. The first one is the observation method. ये भी एक बहुत ही effective method है. By the help of which you are able to do a psychological inquiry as well as you are able to collect any information about the psychological attributes of a person. Yes, children. Observation के through भी आप बहुत सी चीजों के बारे में जान सकते हैं. And observation is very much different from the looking. Looking means सिर्फ आप देखते हो. And observation means you are observing. So there is a difference between looking and observing. Looking means सिर्फ देखना and it is a biological aspect. आपने जैसे किसी चीज को देखा और एक होता है आपने किसी चीज को ऑब्जर्व किया. सो देर इज अ डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम. एंड वॉट इज द डिफरेंस? द लुकिंग इज अ बायोलॉजिकल एस्पेक्ट एंड ऑब्जर्विंग इज अ साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट. Observing means what is observing? Observing means you not only look that particular thing, you also do the analysis of that one. आप analysis भी करते हो, ठीक है? आप record करते हो उस particular behavior को, आप choose करते हो and then you do the analysis of that particular behavior. आप क्या करते हो? आप analysis करते हो. So that is an observation method. So I hope it is clear to you all. Next, observation method involves the three important processes. Observation method में three important processes होते हैं. First होता है selection, second is recording, and third is analysis. First is selection, means selecting the particular behavior whom you have to observe. And then after the selection, you record that particular behavior. So that recording will help you to do the analysis afterward. And that would be the detailed analysis of a person. So I hope this is clear to you. Now, next part which is related to the observation are the types. There are so many types of observation. Depending upon the participant, depending upon the situation, depending upon your nature of study, you can choose any of the method or any of the type of observation out of so many types. So observation can be done in a naturalistic setting. So the first classification is naturalistic versus controlled observation
एंड थर्ड इज पार्टिसिपेंट वर्सेस नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन. नेचुरलिस्टिक वर्सेस कंट्रोल, यानी नेचुरलिस्टिक यू ऑब्जर्व एनीथिंग इन अ नेचुरल सेटिंग, एंड कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन व्हेन यू कंट्रोल सो मेनी थिंग इट इज नॉट बीन ऑब्जर्व इन अ रियल सेटिंग. रियल सेटिंग में ऑब्जर्वेशन नहीं होता, ठीक है. नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन क्या होता है, रियल सेटिंग में होता है. नेचुरल बिहेवियर, आप उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करते हो, कोई भी चीजों को, कोई भी वेरिएबल्स को आप कंट्रोल नहीं करते हो. वेयर एज इन कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन इट इज जस्ट लाइक एन एक्सपेरिमेंट मैथड वेयर यू विल कंट्रोल सो मेनी थिंग्स लाइक यू कंट्रोल द नॉइज लेवल, टेम्परेचर लेवल. सो देर आर सो मेनी रिलेवेंट वेरिएबल्स विच वी हैव डिस्कस्ड दैट आर कंट्रोल्ड. Now, this is one of the classification, naturalistic versus control. इसके अलावा है participant versus non-participant. Participant versus non, यानी आप observation participant as a participant भी कर सकते हो या as a non-participant भी कर सकते हो. आप उस पर्टिकुलर ग्रुप का हिस्सा बन के भी उस ग्रुप को ऑब्जर्व कर सकते हो, और एदर आप उस ग्रुप के बाहर रह के भी ऑब्जर्वेशन कर सकते हो. सो दैट कम अंडर द नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन. सो चिल्ड्रन, डिड यू अंडरस्टैंड दैट हाउ द ऑब्जर्वेशन मेथड में क्या क्या प्रोसेसेस हो रहे हैं, एंड देन व्हाट आर द टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन मेथड. So you can do the naturalistic observation, you can do the controlled observation, you can do the participant observation, you can do the non-participant observation. Participant, you become the member of that particular group. Non-participant, you observe the thing from the outside, from a distance. So that is a non-participant. So every method has some merits and demerits. So similarly, this is also. So it is found to be very effective method, but demerits, it is very time consuming, it required extensive training in this one, it requires so much labor, okay, hard work and effort isme chahiye. So other if any person can do, so it is also one of the good method of psychological inquiry. Iske baad नेक्स्ट मेथड है, द सेकेंड मेथड इज द एक्सपेरिमेंट मेथड. एक्सपेरिमेंट मीन्स थ्रू द हेल्प ऑफ एक्सपेरिमेंट यू कैन डू द साइकोलॉजिकल इंक्वायरी. यू कैन ऑल्सो कलेक्ट अ डेटा एंड कलेक्ट एन इंफॉर्मेशन ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपेरिमेंट मेथड. आप एक्सपेरिमेंट करके भी यू कैन चूज अ पर्टिकुलर बिहेवियर एंड then make a hypothesis, then do select the variables, one is IV, one is DV. So basically experiment method is a method in which we see the effect of IV on the DV. Basically इस method में हम लोग IV का effect DV पे क्या हो रहा है ये देखते हैं. Cause का क्या effect, cause and effect relationship between two variable is known as experiment method. दो वेरिएबल हैं और वो दोनों वेरिएबल के बीच में क्या रिलेशनशिप है, एक की वजह से दूसरे पे इफेक्ट हो रहा है, क्या इफेक्ट हो रहा है, दैट व्हाट वी सी इन द एक्सपेरिमेंट मैथड. ओके, आगे बढ़ते हैं. इस मेथड में बहुत सी चीजें हम लोग पढ़ते हैं, जैसे व्हाट, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर द टाइप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट. सो बेसिकली देर आर टू टाइप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट, फील्ड एक्सपेरिमेंट एंड क्वासी एक्सपेरिमेंट. फील्ड एक्सपेरिमेंट अगेन यूजली कंडक्टेड इन अ नेचुरल सेटिंग, फील्ड में जो हम लोग करते हैं, एंड क्वासी जैसे कि आर्टिफिशियल सेटिंग हम लोग बनाते हैं, नेचुरली नहीं करते, कुछ आर्टिफिशियल सेटिंग करते हैं. सो दैट इज नोन एज क्वासी एक्सपेरिमेंट. So field experiment is conducted in a natural setting and quasi experiment in artificial setting was created. So that is known as quasi experiment.
Then there are so many types of variables are discussed. What is IV, what is DV, and what is RV. The three types of variables are discussed over here. IV is the independent variable. It is manipulated by the experimenter, but DV is not manipulated. हम लोग DV को manipulate नहीं करते हैं, हम लोग IV को manipulate करते हैं. और IV cause होता है और DV effect होता है. IV को हम manipulate कर सकते हैं, change कर सकते हैं और देखते हैं DV पे उसका क्या effect पड़ता है. But DV हम change नहीं करते. Then सिर्फ IV का effect DV पे देखना रहता है हमें. इसके लिए हम लोग कुछ variables को control करते हैं. उन variables को हम लोग कहते हैं relevant variable या extraneous variable. Relevant और extraneous variable भी तीन तरीके के होते हैं. Organismic, situational and sequential. ऑर्गेनिस्मिक वेरिएबल वो वेरिएबल जो कि पर्सन से रिलेटेड होते हैं, ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड होते हैं, जैसे कि पर्सन का इंटेलिजेंस लेवल, पर्सन की इंटरेस्ट, पर्सन का एप्टीट्यूड, पर्सन की पर्सनालिटी, ये सब ऑर्गेनिस्मिक में आता है. सिचुएशनल में क्या आता है? सिचुएशनल वेरिएबल में आता है जैसे कि जिस भी सिचुएशन में पर्सन रह रहा होता है, जैसे कि नॉइज लेवल, टेम्परेचर लेवल, ओके, ह्यूमिडिटी, ये सारी चीज़ें आती हैं आपके सिचुएशनल वेरिएबल में. सिक्वेंशियल में क्या होता है? बोर्डम को, फटीग को, इन सारे वेरिएबल्स को हम लोग कंट्रोल करते हैं. तो ये है टोटल एक्सपेरिमेंट मेथड जिसमें हम लोग आईवी का एफर्ट डीवी पे देखते हैं और आरवी को कंट्रोल करते रखते हैं ताकि हमें सिर्फ आईवी का एफर्ट डीवी पे दिखे, ना कि वी सी द एफर्ट ऑफ आरवी ऑन द डीवी. आरवी का एफेक्ट हमें डीवी पे नहीं देखना, हमें किसका एफेक्ट देखना है? आईवी का एफेक्ट डीवी पे. इसीलिए हम लोग आरवी को कंट्रोल करते हैं. टाइप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट रहता है, कुछ ग्रुप भी हम लोग एक्सपेरिमेंट मेथड जब भी हम लोग करते हैं तो हम लोग ग्रुप बनाते हैं. कौन से ग्रुप बनाते हैं? एक्सपेरिमेंटल ग्रुप एंड कंट्रोल ग्रुप. एक्सपेरिमेंटल ग्रुप वो ग्रुप होता है जिसमें कोई भी चीजें कंट्रोल नहीं होती, ठीक है? बट कंट्रोल ग्रुप वो ग्रुप होता है जिसमें कुछ वेरिएबल्स को कंट्रोल किया जाता है. एंड दीज ग्रुप्स वर मेड बेसिकली फॉर द कंपैरिजन. कंपैरिजन करने के लिए ग्रुप बनाए जाते हैं ताकि हम कंपैरिजन कर सकें. आई होप इट इज क्लियर टू यू ऑल. सो दिस इज ऑल अबाउट द एक्सपेरिमेंट मैथड. दिस इज ऑल अबाउट द एक्सपेरिमेंट मैथड. इसके अलावा नेक्स्ट मेथड है एंड इट इज फाउंड टू बी आल्सो वेरी इफेक्टिव मेथड फॉर डूइंग एनी काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल इंक्वायरी, फॉर गैदरिंग एनी काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन. यू कैन सी द इफेक्ट ऑफ आईवी ऑन द डीवी. ओके, इसके अलावा मेथड है कोरिलेशन मेथड. इससे भी आपको बहुत सी चीजें मालूम चल सकती हैं. कोरिलेशन मेथड, कोरिलेशन मेथड और एक्सपेरिमेंट मेथड में यही डिफरेंस है. एक्सपेरिमेंट मेथड में हम लोग आईवी का एफेक्ट डीवी पे देखते हैं, वेयर एज इन कोरिलेशन मेथड वी सी द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल. हम लोग एफेक्ट नहीं देखते. बच्चों एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, हम लोग एफेक्ट नहीं देखते. हम लोग क्या देखते हैं? हम लोग ये देखते हैं कि ये दो आईवी और डीवी में रिलेशनशिप क्या है, हाउ दे आर रिलेटेड टू ईच अदर. ठीक है, इसमें क्या कर रहे हैं? आईवी का एफेक्ट देख रहे हैं डीवी पे, बट इसमें हम लोग दोनों के बीच का रिलेशनशिप देख रहे हैं कि कैसा रिलेशनशिप है, पॉजिटिव है, नेगेटिव कोरिलेशन है कि जीरो कोरिलेशन है. तो ये भी मेथड है जिससे कि आप किसी के भी साइकोलॉजिकल इंक्वायरी कर सकते हो और ये बता सकते हो कि रिलेशनशिप कैसा है. फॉर एग्जांपल, आईवी अगर इंक्रीज हो रहा है और डीवी भी इंक्रीज हो रहा है तो इट मीन्स देयर इज अ पॉजिटिव कोरिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल. And if IV is decreasing and DV is also decreasing, it means again, अगर दोनों ही increase हो रहे हैं, if IV increase हो रहा है और DV भी increase हो रहा है तो positive correlation है. But if one is increasing and one is decreasing, IV increase हो रहा है but DV जो है वो decrease हो रहा है, तो ये negative correlation है. और जब कोई भी increase या decrease नहीं होता तो that is a zero correlation. तो ये मेथड कोरिलेशन बताता है दो वेरिएबल में कि दोनों वेरिएबल में क्या कोरिलेशन है. इट इज़ ऑल्सो फाउंड टू बी वेरी इफेक्टिव मेथड फॉर
फॉर गेटिंग द रिलेशनशिप और फाइंडिंग द रिलेशनशिप। तो जैसा कि हम लोग कोरिलेशन मेथड समझ रहे थे कि कोरिलेशन मेथड रिलेशनशिप बताता है टू वेरिएबल्स में, वो रिलेशनशिप कैसा है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है कि जीरो है। पॉजिटिव होगा तो दोनों वेरिएबल इंक्रीज करेंगे या दोनों वेरिएबल साथ में डिक्रीज करेंगे। नेगेटिव होगा तो एक इंक्रीज करेगा, एक डिक्रीज करेगा। जीरो यानी कोई इफेक्ट नहीं दोनों पे। इसके बाद और भी इन मैट्रिक्स के अलावा भी कुछ मैट्रिक्स हैं साइकोलॉजिकल इंक्वायरी के, जैसे ऑब्जर्वेशन हमने डिस्कस कर लिया, एक्सपेरिमेंट डिस्कस कर लिया, कोरिलेशन डिस्कस कर लिया। इनके अलावा भी कुछ मैथड हैं। कोरिलेशन के बाद हम लोग पढ़ते हैं सर्वे मैथड। ये भी बहुत अच्छा मेथड है ओपिनियंस या फैक्ट्स को अगर आपको कलेक्ट करना है तो यू कैन डू अ सर्वे। आप सर्वे कर सकते हो ओपिनियन फैक्ट्स को गैदर करने के लिए, और सर्वे कैन बी अ वेरी इफेक्टिव मेथड फॉर कलेक्टिंग अबाउट द ओपिनियंस of any event, of any topic, and it can be of many kind. आप बहुत different ways हैं जिनसे कि survey आप कर सकते हैं। Let us study about those things also. What are the different ways through which you will be able to do the survey? So, अगर आपको survey करना है तो आप interview, पर्सनल इंटरव्यू कर सकते हो, ठीक है, पर्सनल इंटरव्यू कर सकते हो। सेकेंड इज द क्वेश्चनायर सर्वे। क्वेश्चनायर के थ्रू भी आप सर्वे कर सकते हैं। क्वेश्चनायर यूजली लेस टाइम टेकन होता है, जैसे पर्सनल इंटरव्यू कैन बी मोर टाइम टेकन, ज़्यादा टाइम टेकन होता है। अगर इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल कराने जाएं तो और भी ज़्यादा टाइम टेकन हो जाता है। क्वेश्चनायर जो है बहुत ही कम टाइम लेता है। आप ग्रुप में इसको दे सकते हो, एक क्वेश्चनायर को पूरे ग्रुप में आप दे सकते हो। तो पर्सनल इंटरव्यू भी करा सकते हैं, क्वेश्चनायर सर्वे आप करा सकते हैं, देन उसके बाद मेल सर्वे आप कर सकते हो, ठीक है, मेल सर्वे आप करा सकते हैं। पर्सनल इंटरव्यू है, क्वेश्चनायर सर्वे है, मेल सर्वे है, टेलीफोन सर्वे भी है। समटाइम आप टेलीफोन पे भी हम लोग सर्वे करते हैं, ठीक है। तो इट टोटली डिपेंड ऑन यू डेट कौन सा मेथड आप चूज करते हैं सर्वे के लिए। आप इंटरव्यू करा सकते हैं, आप क्वेश्चनायर करा सकते हैं, आप मेल सर्वे करा सकते हैं, आप टेलीफोन सर्वे करा सकते हैं। पर्सनल इंटरव्यू की अगर बात करें तो इसके भी फोर कैटेगराइजेशन है, जैसे कि ये बहुत तरीके से होता है, ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल भी होता है, इंडिविजुअल टू ग्रुप होता है, ग्रुप टू इंडिविजुअल होता है, और ग्रुप टू ग्रुप होता है, ठीक है। ये मैंने पूरा जो है पर्सनल इंटरव्यू का डिस्कस किया। इंटरव्यू इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल होता है, यानी सामने जो एक ही इंटरव्यूअर है और एक ही इंटरव्यू है। इंडिविजुअल टू ग्रुप यानी इंटरव्यूअर एक है पर इंटरव्यूई एक से ज़्यादा है। ग्रुप टू इंडिविजुअल, इंटरव्यूअर ग्रुप में है यानी मोर देन वन है और इंटरव्यूई जो है बस एक है। और ग्रुप टू ग्रुप भी हो सकता है, यानी इंटरव्यूअर आर ऑल्सो मोर देन वन और टू, एज वेल एज इंटरव्यूई आर ऑल्सो मोर देन वन और टू। क्वेश्चनायर आप करा सकते हैं, क्वेश्चनायर के भी बहुत तरीके से टाइप्स आते हैं, लाइक ओपन एंडेड क्वेश्चनायर होते हैं या क्लोज एंडेड क्वेश्चनायर होते हैं। द टू टाइप ऑफ क्वेश्चनायर, क्लोज एंडेड एंड ओपन एंडेड। क्लोज एंडेड क्वेश्चनायर वो क्वेश्चनायर होते हैं जिनमें क्वेश्चंस जो होते हैं बहुत ही क्लोज एंडेड होते हैं, दे रिक्वायर द आंसर एदर इन यस और नो एंड ट्रू और फॉल्स, तो क्लोज एंडेड होते हैं वो। ओपन एंडेड क्वेश्चनायर जो होते हैं वो आपके होते हैं जैसे कि दे रिक्वायर अ डाइवर्जेंट थिंकिंग,
जैसे क्लोज एंडेड क्वेश्चनायर में कन्वर्जेंट थिंकिंग इन्वॉल्व होती है और ओपन एंडेड वाले में डाइवर्जेंट थिंकिंग इन्वॉल्व होती है। मीन्स उसके आंसर आप सिर्फ एक वर्ड या एक सेंटेंस में नहीं दे सकते हो, उसके आंसर आपको डिटेल में देना होगा, ओपनली देना होगा। तो दैट इज एन ओपन एंडेड क्वेश्चनायर। सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू ऑल। क्वेश्चनायर सर में मेल कर सकते हैं, आपके पास कोई क्वेश्चन आ रहा है तो आप उसको मेल कर सकते हो इन ऑर्डर टू गैदर द ओपिनियन फैक्ट्स एंड एनीथिंग। टेलीफोन पे भी लाइक टेलीफोन सर्वे फॉर दोज हु आर नॉट पॉसिबल फॉर देम टू कम एंड कंप्लीट योर सर्वे मेथड। सो बाय एट होम ऑल्सो दे कैन डू द और दे कैन बी अ पार्टिसिपेंट ऑफ योर सर्वे। आगे बढ़ते हैं। आई थिंक सर्वे मेथड आपको समझ में आ गया होगा। तो आप देख सकते हो इतने सारे मेथड्स हैं, ऑब्जर्वेशन मेथड हैं, साइकोलॉजिकल इंक्वायरी के और एक्सपेरिमेंट है, कोरिलेशन है, देन सर्वे मेथड है। तो हम कोई भी मेथड्स का यूज कर सकते हैं। सो लेट अस डिस्कस अबाउट द केस स्टडी। ओके, आफ्टर सो मेनी मेथड, केस स्टडी इज ऑल्सो वन ऑफ द मेथड थ्रू विच यू कैन डू द साइकोलॉजिकल इंक्वायरी। इट इज इन बेसिकली यू कैन से दैट इट इज एन इन डिटेल एंड डिटेल डिपिक्शन ऑफ पीपल्स पर्सनल लाइफ। ओके, आप केस स्टडी भी करके इफ यू कंडक्ट अ केस स्टडी ऑन एनी पर्सन through this method also you will be able to gather more and more information about that particular person's behavior or about that person. So it is a in-depth detailed depiction of a person's life, and when we do the case study, जब हम लोग case study करते हैं तो बहुत सारे उसमें procedure होते हैं जिससे कि पर्सन गॉन थ्रू होता है। और क्या होता है कि पर्सन को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। लाइक जब हम केस स्टडी करने चलते हैं तो हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं, डेमोग्राफिक इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं, फिर देन वी स्टडी अबाउट देयर सोशल इन्वॉल्वमेंट ऑल्सो, द फिजिकल इन्वॉल्वमेंट ऑल्सो इन विच द सब्जेक्ट एंड द पार्टिसिपेंट इज लिविंग। So obviously it provide something, a good and valid information to you. After this one, the method which you can use is psychological testing. Psychological testing. You can see children, with so many methods you will be able to make a psychological inquiry. There are so many methods, interview method, observation method, experiment method, then correlation we have discussed, then we have discussed about the survey method, case study. Similarly, psychological test can also be one of the method for doing the psychological inquiry. By the help of some of the tests, you will be able to gather more and more information about someone. Psychological test भी आप उन पर administer करा के बहुत सी चीज़ें आप उनके बारे में जान सकते हैं। So children, psychological test के कुछ characteristics होते हैं that you should all understand about it. A psychological test should be objective, it should be reliable, it should be valid. These are the points which are related to the psychological test: objective, reliable, okay, valid, based on norms. ठीक है, ये कुछ points हैं which are related to the psychological testing. एक अच्छा साइकोलॉजिकल टेस्ट ऑब्जेक्टिव होता है, रिलायबल होता है, वैलिड होता है, नॉर्म्स होता है, नॉर्म्स में एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टैंडर्डाइज्ड होता है। ठीक है, स्टैंडर्डाइज्ड बाय सम अथॉरिटीज, बाय सम ऑर्गेनाइजेशन एंड नॉर्म्स, यानी उसमें कुछ नॉर्म्स होते हैं, कुछ रूल होते हैं जो पर्सन को फॉलो करने होते हैं।
और एक अच्छा साइकोलॉजिकल टेस्ट ऑब्जेक्टिव भी होता है। ऑब्जेक्टिव मीन्स जिस उसका जो ऑब्जेक्टिव है वो फुलफिल होना चाहिए, उसके जो एम, उसके जो पर्पस है वो फुलफिल होना चाहिए। रिजल्ट्स में ज़्यादा वेरिएशन नहीं आना चाहिए। जैसे ऐसा ना हो कि अगर मैंने कोई टेस्ट एडमिनिस्टर किया, उसका रिजल्ट बहुत डिफरेंट आ रहा है, और वहीं मेरे कलीग ने एडमिनिस्टर किया तो द रिजल्ट्स आर डिफर एंड वेरिएंट, सो दैट टेस्ट इज नॉट कंसिडर्ड टू बी ऑब्जेक्टिव। वैलिड टेस्ट इज सेड टू बी वैलिड व्हाट इट पर्पस टू मेजर, जिस भी पर्पस के लिए उससे बनाया गया है अगर वो वही मेजर कर रहा है तो उस टेस्ट को हम वैलिड कहेंगे। रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी रिफर्स टू द कंसिस्टेंसी और स्कोर ऑब्टेन बाय एन इंडिविजुअल ऑन टू डिफरेंट ओकेशन, उसे हम रिलायबिलिटी कहते हैं। फॉर एग्जांपल, आज अगर आप आपके पार्टिसिपेंट या आपके सब्जेक्ट ने टेस्ट एडमिनिस्टर किया और उसका जो भी स्कोर आया, फिर उसने उसी टेस्ट को 10 दिन बाद एडमिनिस्टर किया, और अगर स्कोर्स में वेरिएशन आता है, डिफरेंस आता है, इट मींस द टेस्ट इज नॉट रिलायबल, एंड इफ देयर इज नो वेरिएशन केम, सो इट मींस टेस्ट इज रिलायबल। वेरिएशन आते हैं तो टेस्ट रिलायबल नहीं है, वेरिएशन नहीं आते हैं देन द टेस्ट इज रिलायबल। सो इट्स ऑल अबाउट ऑब्जेक्टिविटी, रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, नॉर्म्स एंड स्टैंडर्डाइज। साइकोलॉजिकल टेस्ट के टाइप्स भी होते हैं, लाइक देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइकोलॉजिकल टेस्ट, दीज आर सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइकोलॉजिकल टेस्टिंग। नाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ टेस्ट, कुछ टेस्ट के टाइप्स भी होते हैं, ठीक है। जैसे ये टेस्ट इंडिविजुअल भी हो सकता है, ठीक है, ग्रुप भी हो सकता है, ओके, वर्बल भी होते हैं, नॉन वर्बल भी होते हैं, परफॉर्मेंस होते हैं, ठीक है, वर्बल, नॉन वर्बल, परफॉर्मेंस, इंडिविजुअल, ग्रुप, ठीक है, इंडिविजुअल, ग्रुप, वर्बल, नॉन वर्बल, परफॉर्मेंस, एंड स्पीड टेस्ट होते हैं, देन पावर टेस्ट होते हैं, ये सब कुछ टाइप्स ऑफ टेस्ट भी होते हैं, ठीक है। दीज आर सम ऑफ द टाइप्स ऑफ टेस्ट, इंडिविजुअल, ग्रुप, वर्बल, नॉन वर्बल, परफॉर्मेंस, ओके। सो लाइक इंडिविजुअल टेस्ट आप इंडिविजुअल पे ही एडमिनिस्टर कर सकते हो, ग्रुप टेस्ट वो होते हैं जो आप ग्रुप में एडमिनिस्टर कर सकते हो, वर्बल टेस्ट वो होते हैं जो ओरल और रिटन दोनों होते हैं। ये इसका डीमेरिट ये है कि ये सिर्फ लिटरेट पर्सन कर सकते हैं, इलिटरेट पर्सन इसे नहीं कर सकते। नॉन वर्बल और परफॉर्मेंस जो है वो इलिटरेट पर्सन भी कर सकते हैं। नॉन वर्बल में पिक्चर्स, इलस्ट्रेशंस का यूज होता है, परफॉर्मेंस में जैसे कि आपको परफॉर्म करना होगा, जैसे ब्लॉक्स बनाने होते हैं, कुछ पजल्स हैं वो आपको बनाने हैं, तो ये सब परफॉर्मेंस में आता है। स्पीड टेस्ट में आपके स्पीड ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कि टाइम बाउंडेड होंगे, ठीक है, डिफिकल्टी लेवल नहीं होगी, लेस होगी, बट डिफिकल्टी लेवल लेस होगा बट टाइम बाउंडेड होंगे कि इतने टाइम में आपको करना है, तो दैट इज अ स्पीड टेस्ट। और पावर टेस्ट जो होते हैं ये टाइम बाउंडेड नहीं होते बट इनकी डिफिकल्टी लेवल बहुत ज़्यादा होती है, तो दे चेक द पावर, दे चेक द मेंटल पावर ऑफ एन इंडिविजुअल। सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू, दीज आर द टाइप्स ऑफ टेस्ट एंड दीज आर सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए साइकोलॉजिकल टेस्ट। सो चिल्ड्रन, दीज आर सम ऑफ द मैथड विच आई हैड डिस्कस विद यू, एंड अवर टॉपिक वॉज डिफरेंट मैथड्स ऑफ साइकोलॉजिकल इंक्वायरी। सो आई एम जस्ट डूइंग द सम अप। I had discussed with you the observation method, experiment method, correlation, survey method, case study, and psychological testing. So I hope children you are understanding the topic very well, okay? And make your notes regarding this one. Solve the questions regarding based on this topic which is given in your notebook. And there are so many exercises also related to it. So solve it
एंड फाइंड आउट द क्वेश्चंस, ओके, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस फाइंड आउट करिए, ढूंढिए, उसको सॉल्व करिए. एंड आई जस्ट होप द टॉपिक विल बी क्लियर टू यू. स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट यू आस्क इन द क्लासरूम. एवरीवन, आई ऑलवेज यूज टू से यू टू आस्क इन द क्लासरूम बट यू डिडंट आस्क, सो आस्क द क्वेश्चंस. थैंक यू सो मच फॉर केयरफुली ऑब्जर्विंग दिस वीडियो.